गणपति बप्पा मोरया। गणपति उत्सव के साथ ही गौरी आगमन भी मनाया जाता है। कहा जाता है कि माँ गौरी अपने मायके आई हैं और उसी तरह से उनका आदर सत्कार भी किया जाता है और फिर उन्हें विदा किया जाता है। आज गौरी विसर्जन है और साथ ही 7वें दिन के गणपति का भी विसर्जन है। विलेपार्ले का कुलवंकन परिवार हर साल बड़े ही धूमधाम से न सिर्फ गणपति उत्सव मनाता है बल्कि गौरी आगमन मनाता है, गौरी विसर्जन मनाता है और हर साल एनवायरमेंट से जुड़ी उनकी एक थीम भी होती है। गणपती बाप्पा मोरया, पुढल्या वर्षी लवकर या, गौरी माता की जय। गौरी आगमन भाद्रपद महीने के ज्येष्ठ पक्ष यानी पहले पक्ष में 7वें दिन होता है और गौरी विसर्जन 9वें दिन हो जाते हैं। गौरी का पूजन होता है पहले दिन और फिर नॉर्मली दूसरे दिन गौरी जागरण रहता है और आमतौर पे तीसरे दिन या चौथे दिन गौरी का विसर्जन होता है। मेरे एज पर एज माई नॉलेज गोज ये हमारे यहाँ का गणपति 68 इयर्स ओल्ड है। डेकोरेशन का जो मकसद है वो आस्ते आस्ते बाद में मेरे ख्याल से 20-25 इयर्स में ज्यादा बढ़ गया। तो फिर हमने सोचा है कि डेकोरेशन करते समय उसमें कुछ थीम आनी चाहिए कि काफी लोग यहाँ देखने के लिए आते हैं, तो उस थीम के सहारे से हम कुछ मैसेज लोगों को पहुंचा सकते हैं। इस साल में जो हमने थीम ली है उसमें हमने पोलिनेशन का इम्पोर्टेंस कहा दिया है। तो यह डेकोरेशन में आपने देखा होगा कि ऑरिगेमी का बर्ड्स, हनी बर्ड्स और अलग तरह के बर्ड्स और बटरफ्लाई दिखाई दिए हैं और उसका जो मराठी का जो पोएम बना है इन्होंने बताया, तो वो मराठी में आय थिंक तू सांगशील ना। आहे आमचं मोठं काम, जरी पाखरे आम्ही सांग, पोषण करण्या जगताचे पराग सिंचन करतो छान। इसका मतलब है वो पंछी और बटरफ्लाईज छोटे होते हैं मगर उनको जब पराग सिंचन होता है उससे हमें फल और बाकी सब सब्जियां वगैरह मिलता है, तो इनका महत्वपूर्ण कार्य है इसमें। तो इसके लिए वो बोलते हैं कि हम पराग सिंचन अच्छा करते हैं, हम छोटे हैं तो मनुष्य के लिए वो भी आवश्यक है। जीव घेण्या रसायनांनी गुदमरतो हा श्वास, वृक्ष तोडीनं उजाड होई आमचाही निवास। रसायन जो है फवारणी करते हैं, केमिकल्स यूज करते हैं खेती में वगैरह किंवा पेड़ों पर ऐसे, तो उससे उनका सांस भी ये होता है, घुटन हो जाती है उनको। और वृक्ष जब भी काटते हैं तभी उनका घर भी उजाड़ हो जाता है। बहुत सारे पंछी वृक्ष पर रहते हैं तो उनको घरौंदे भी निकल जाते हैं वहाँ, तो उनको भी प्रॉब्लम हो जाती है। देणे नवजीवन जगाला मानवा तुझ्याच हाती, कर काही विचार चांगला हीच एक विनंती। लास्ट में वो कहते हैं सब ये छोटे छोटे पंछी और कीटक, ये जो विश्व है उसको अच्छी तरह से निभाने के लिए, चलाने के लिए आप ही के हाथ में ये सब है और इसीलिए इसका संभाल करें, ऐसी हमारी आपको रिक्वेस्ट है। तो ये काफी बड़ा इस छोटे पंक्तियों में अर्थ शामिल है और उम्मीद है कि लोग उसमें सीख जाएंगे। गणपती बाप्पा मोरया, मंगलमूर्ती मोरया, गणपती बाप्पा मोरया, पुढल्या वर्षी लवकर या, गौरी माता की जय।